मैं योगाचार्य कृष्ण मुरारी। आज के सत्र में हम बताने वाले हैं जड़ी बूटी घरेलू उपचार। वो सबसे पहले है खांसी। अक्सर लोगों को खांसी प्राय हो जाता है। अब खांसी हो जाता है ना तो लोग छोड़ देते हैं, चलो बाद में हम उपचार करा लेंगे। लेकिन सबसे पहले आप अपने घरों में देखेंगे लौंग। क्या? लौंग। लौंग 3 या 5। आप इससे ज़्यादा जैसे 10 या 15 लौंग तवा पर भून लें, है ना, और उसे 2 से आप डिब्बा में रखें, 2 या 3 लौंग मुंह में लेकर चबाएं और धीरे धीरे घूटें उसको। इससे आपका बताया जाता है तत्काल खांसी दूर होगा। और अगर बहुत पुराना खांसी भी है तो इसे 10 दिन, 15 दिन, 1 महीना तक सेवन करें तो पुराने खांसी भी दूर होता है। उन्हें गर्म पानी पीना होगा, उन्हें ठंडे चीज़ों का परहेज करना होगा, जैसे केला, दही, चावल, ठंडा पानी सेवन नहीं करना है। ये खांसी के लिए बहुत अच्छा है।